खुशियाँ आए जिंदगी में तो चख लेना मिठाई समझकर, गम आए जिंदगी में तो खा लेना दवाई समझकर, जब कभी लगे कोई साथ नहीं खड़ा तो फिर एक दफा मुस्कुरा लेना आईने में देखकर। दोस्त खुद पर भरोसा रख, माना कि छाता बारिश नहीं रोक सकता लेकिन बारिश में खड़े होने का हौसला जरूर दे सकता है। ठीक उसी तरह आत्मविश्वास सफलता की कोई गारंटी नहीं देता परंतु सफलता के लिए संघर्ष करने की प्रेरणा जरूर देता है। नकारात्मक लोगों से दूर रहना भी सफलता पाने का एक अच्छा तरीका है। किसी ने क्या खूब कहा है, अपनी किस्मत को कभी दोष मत देना, इंसान के रूप में जन्म मिला है, ये किस्मत नहीं तो और क्या है। इसीलिए तो कहते हैं इंसान को अपने आप से इतना प्रेम होना चाहिए कि वह खुद को गलत राहों से निकाल कर अच्छे काम में लगा सके। नया दिन है, नई बात करेंगे, कल हार कर सोए थे आज फिर नई शुरुआत करेंगे। जो व्यक्ति जीवन में कभी संघर्ष से परिचित नहीं होता, इतिहास गवाह है, वह कभी चर्चित नहीं होता। इसीलिए अपनी नजर हमेशा उस चीज पर रखना जिसे तुम पाना चाहते हो, उस चीज पर नहीं जिसे तुम खो चुके हो। कहते हैं इतिहास लिखने के लिए कलम की नहीं हौसलों की जरूरत होती है। यह इस दुनिया का कड़वा सत्य है, बुरे वक्त में सबके असली रंग दिखते हैं, वरना दिन के उजाले में तो पानी भी चांदी जैसा लगता है। काट कर गैरों की टांगे खुद लगा लेते हैं लोग, आजकल इस शहर में ऐसे भी कद बढ़ा लेते हैं लोग। मंजिलें तो मिलती हैं, भटकना पड़ता है। असली गुमराह तो वो हैं जो कभी घर से निकले ही नहीं। कोई साथ देगा नहीं यहाँ तेरा, तुझे लड़ना खुद पड़ेगा। अगर आ गया है इस दुनिया में तो कुछ बड़ा करके जाना पड़ेगा, क्योंकि लोग बातों को नहीं कारनामों को याद रखते हैं। अंत में बस इतना कहना चाहूँगा, दवाई केवल दवाई की बोतलें और गोलियाँ ही नहीं होती, कुछ ऐसी दवाएं भी होती हैं जिनके उपयोग से बीमारी ही नहीं होती। जैसे कसरत करना एक दवाई है, सुबह सैर करना एक दवाई है, व्रत रखना, परिवार के संग भोजन करना और हंसी मजाक करना एक दवाई है, गहरी नींद लेना, अपनों के साथ वक्त बिताना और हमेशा खुश रहना एक दवाई है, कुछ मामलों में चुप रहना लेकिन सबको सहयोग करना एक दवाई है, और एक सच्चा और अच्छा दोस्त होना दवाई की पूरी दुकान है। इन सब का अनुसरण जरूर कीजिए क्योंकि इनके साइड इफेक्ट नहीं होते और फायदे बहुत हैं। तो दोस्तों सोच हमेशा ऐसी रखो कि मुझे जो आता है वो मैं कर लूंगा, जो मुझे नहीं आता वो मैं सीख लूंगा।